सरकारी रजिस्टर पर आपके गांव के मात्र 500 जनसंख्या है सरपंच जी, और नदी में से धार में से 900 कैसे निकाला जा चुका है? अभी निकल ही रहा है। और रजिस्टर पे सब बिल्कुल ठीक है। वो क्या है कि हमारे गांव में पहली बार हेलीकॉप्टर आया है तो उसे निकालता है, फिर वो कूदने के लिए फिर बैठने के लिए कूद जाता है। भगवान हमसे झूठ न बुलाए, हम खुद 8 बार कूद चुके हैं और अब 9वां है।